हर गवर्नमेंट एग्जाम में ऐसे सवाल जरूर आते हैं। चलिए देखते हैं इसको कैसे सोल्व करते हैं। शुद्ध घी का भाव 100 रुपये प्रति किलोग्राम है। इसमें 50 रुपये प्रति किलोग्राम के भाव वाला वनस्पति तेल मिलाकर मिश्रण को 96 रुपये प्रति किलोग्राम बेचा जाता है। इस प्रकार 20% का प्रॉफिट होता है। इन्हें किस अनुपात में मिलाया गया है? तो देखिए कैसे। 20% को दोस्तों हम लिख सकते हैं 1/5। देखिए कोई वैल्यू 5 है और उस पर 1 का प्रॉफिट हुआ तो कितना हो गया? 6/5 प्रॉफिट होने के बाद। और प्रॉफिट होने के बाद उसको 96 में बेचा गया तो 6 की वैल्यू कितनी है? 96। तो यहाँ से 5 की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए 6 से ये 16 बार कट गया, इधर 1 बार 6 से, तो ये हो जाएगा, ऐसे लिख लो ताकि पता रहे। तो ये हो जाएगा 5 की वैल्यू निकालनी है हमको, इधर भी 5 की मल्टीप्लाई, इधर भी, तो 16 पंजे 80, ये हो गया 80। अब इसमें एलिगेशन लगा दो, तो 100 इधर था और 50% इसमें मिलाया तो फाइनल रेट कितना आया? 80 उसका CP आया था, तो इसमें एलिगेशन लगाया। तो देखिए 100 में से 80 गया, 20 इधर आ गया और इधर 50 में से 80 गया, 80 में से 50, इसका डिफरेंस लिया जाता है। तो आ गया 30। इस 0 से 0 कैंसिल हो जाएगी, तो रेशो आ गया 3:2। ऑप्शन नंबर C इसका करेक्ट ऑप्शन है।